ये देखो बच्चों, एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। इससे मिट्टी की खुदाई की जाती है। ये देखो बच्चों, बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। ये मिट्टी और मलबा हटाने के काम आता है। ये देखो बच्चों, डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। इससे मिट्टी और पत्थर ढोए जाते हैं। ये देखो बच्चों, क्रेन ट्रक। क्रेन ट्रक को हिंदी में क्रेन ट्रक कहते हैं। ये भारी सामान उठाने के काम आता है। ये देखो बच्चों, कंक्रीट मिक्सर ट्रक। कंक्रीट मिक्सर ट्रक को हिंदी में कंक्रीट मिक्सर ट्रक कहते हैं। ये सीमेंट और कंक्रीट मिलाता है। ये देखो बच्चों, रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये सड़क को समतल करता है। ये देखो बच्चों, बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये खुदाई और सामान उठाने दोनों का काम करता है। ये देखो बच्चों, व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। ये मिट्टी और रेत उठाता है। ये देखो बच्चों, मोटर ग्रेडर। मोटर ग्रेडर को हिंदी में मोटर ग्रेडर कहते हैं। ये सड़क को समतल बनाने के काम आता है। ये देखो बच्चों, स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये छोटी जगहों पर काम करता है। ये देखो बच्चों, फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये भारी सामान उठाता और ले जाता है। ये देखो बच्चों, एस्फॉल्ट पेवर। एस्फॉल्ट पेवर को हिंदी में डामर बिछाने की मशीन कहते हैं। ये सड़क बनाने में उपयोग होती है। ये देखो बच्चों, ट्रेंचर। ट्रेंचर को हिंदी में ट्रेंचर मशीन कहते हैं। यह जमीन में लंबी खाई खोदती है। ये देखो बच्चों, टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये ऊंची इमारतों के निर्माण में उपयोग होती है। ये देखो बच्चों, क्रॉलर क्रेन। क्रॉलर क्रेन को हिंदी में क्रॉलर क्रेन कहते हैं। ये ट्रैक पर चलने वाली बड़ी क्रेन होती है। ये देखो बच्चों, पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को हिंदी में पाइल ड्राइवर मशीन कहते हैं। ये जमीन में खंभे गाड़ने का काम करती है। ये देखो बच्चों, टेली हैंडलर। टेली हैंडलर को हिंदी में टेली हैंडलर कहते हैं। ये ऊंचाई पर सामान उठाता है। ये देखो बच्चों, कॉम्पैक्टर। कॉम्पैक्टर को हिंदी में कंपैक्टर कहते हैं। ये मिट्टी को दबाकर मजबूत बनाता है। ये देखो बच्चों, सीमेंट मिक्सर। सीमेंट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये सीमेंट और रेत मिलाता है। ये देखो बच्चों, मोबाइल क्रेन। मोबाइल क्रेन को हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं। ये एक जगह से दूसरी जगह आसानी से ले जाई जा सकती है।